तो लॉन्ग ए वाई जो आउंदा हैगा ए वाई जो इकट्ठे आउंदे आ तां ए दी आवाज़ दिंदा दोस्तों। जदों वाई किसी शब्द के एंड ते होवे अते वाई तो बिल्कुल पहला इमीडिएटली पहला ए होवे, मतलब किसी शब्द के एंड ते ए अते वाई आउण, यह लॉन्ग ए दी आवाज़ दिंदा दोस्तों। प्ले, वे, से, बे, दे, मे, पे, रे। उस तो बाद जो आखिर में साउंड है साडे कोले वाई का वह हैगा ओ ए। ओ वाई जो इकट्ठे आ जाते तो यह ओ ए की आवाज़ दिंदा दोस्तों। जिमें ये कदों हुंदा सेम सिचुएशन उही जदों वाई किसी शब्द के आखिर में होवे अते वाई तो बिल्कुल पहला इमीडिएटली पहला ओ होवे, मतलब किसी शब्द के एंड ते ओ वाई होवे तो यह ओ ए की आवाज़ दिंदा। बॉय, टॉय, जॉय।